सबसे पहले सभी को जय श्री राम। हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। मैं राजेश आपका अपने न्यू व्लॉग में स्वागत करता हूँ और आशा करता हूँ सभी ठीक होंगे, मस्त होंगे, चकाचक होंगे। तो क्या कर रहे हो भाई साहब। पहले फटाफट से तिरपालों को ऊपर करते हैं और मशीन से करते हैं काम। और आज भाई बहुत ही बड़ा दुखद समाचार है भाई। और भाई क्या बताएं, चलो भाई ठीक है। उससे पहले करते हैं व्लॉग को कंटिन्यू। जिन भाई ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया भाई, वो जल्दी से जाके पहले सब्सक्राइब का बटन दबा देना यार। चलो भाई ठीक है, करते हैं व्लॉग को कंटिन्यू। आप ही रखो भाई अपना काम कंटिन्यू। दुखद समाचार ये है भाई, एक 3 कुत्ते भाई एक साथ ख़त्म हो गए। तो होता क्या है कि भाई जब भी भाई होते हैं ना तो 10 ये बेन भाई 10 होते हैं सारे एक साथ, लेकिन इनमें से बचता भाई 1-2 ही है, क्योंकि बाकी सारे भाई ख़त्म हो जाते हैं धीरे धीरे करके। भाई भगवान ने क्या कुदरत बनाई है पता नहीं यार। एक कुत्ती भाई 10 बच्चे लेके आती है, लेकिन उनमें से सक्सेस भाई 1 या 2 ही होते हैं, बाकी सारे धीरे धीरे करके ख़त्म हो जाते हैं। तो भाई मैंने इनको लोडर के अंदर डाल दिया है और उस तरफ ले जाके गहरा गड्ढा करके भाई वहाँ बोर देंगे, क्योंकि नहीं तो भाई ज़्यादा दिनों से बदबू आना शुरू हो जाती है। ये तो कल रात को ही ख़त्म हुए थे, तो वहाँ लेके जाता हूँ और बोर देता हूँ। उससे पहले तिरपालों को साइड में करते हैं और फिर मशीन को स्टार्ट करते हैं और लेके चलते हैं भाई। ये लो भाई साहब, हो चुका है तिरपाल पूरा ऊपर। अपनी मशीन एकदम से चलने के लिए तैयार। अभी अपना काम बचा है ऑयल चेक करना, और ये भाई मैं गेज दिखा देता हूँ आपको, ऑयल का गेज। तो इसमें क्या होता है, ये पूरा भरा रहता है भाई। जब भी मशीन थोड़ी टेढ़ी रहती है ना आगे पीछे, तो इसका लेवल थोड़ा ऊपर नीचे होता रहता है। बाकी जब मशीन एकदम इस तरह सीधी जगह में खड़ी रहे ना, तो भाई ये पूरा यहाँ पर कवर रहता है। तो इसका भी हमें ध्यान रखना ज़रूरी है, इस बात का भी। चेक करो भाई, ये लो ऑयल चेक कर लेते हैं। सारी चीज़ों को चेक करते रहना चाहिए। ऑयल भी देख लो, यहाँ तक ज़्यादा बता रहा है। ज़्यादा बताने का रीज़न भाई मैंने आपको पहले ही बता दिया है, और एक बार और बता देता हूँ कि मशीन अपने जब भी ऊपर नीचे खड़ी रहती है ना, तो इसमें भाई ऑयल थोड़ा चढ़ता उतरता रहता है, तो टेंशन की बात नहीं है। वैसे कोई भाई पूछेंगे कि भाई आप कपड़ा पोंछ के वापस नहीं डालते हो, तो भाई क्या है कि रोज़ हम देखते हैं ना, तो उसमें कोई समस्या की बात नहीं रहती। फिर भी भाई आपके लिए इतना कर ही सकते हैं हम। चेक करते हैं भाई। पोंछ दिया भाई, देख लो मैंने इसे कपड़े से पूरा। तो अब इसके अंदर ऑयल कहीं भी नज़र नहीं आ रहा है चारों तरफ। और ये रहा कपड़ा, अभी वापस डाल के वापस निकाल के चेक करते हैं। ये देख लो, यहीं तक बता रहा है ना। एक तो ये फोकस हट रहा है इसमें से। ये देख लो भाई। अभी ये काम होने के बाद आगे सफाई करने से पहले हमें क्या करना है, चाबी को चालू करके छोड़ देना है, ताकि क्या है कि तब तक अपनी सीटी भी बंद हो जाएगी और अपना काम भी हो ही जाएगा।
हो चुकी है भाई। पूरी मशीन की सफाई देख लो, शानदार लग रही है ना। जय श्री राम। जय श्री राम। चलते हैं भाई, पहले इन बच्चों को भाई उस तरफ गहरा गड्ढा करके बोर दे दें ताकि कुत्ते वगैरह निकाले नहीं बाहर। जय श्री राम। भगवान को याद करके भाई कर रहे हैं काम। भगवान का नाम ले लेते हैं ताकि इन्हें भाई आगे अगला जन्म अच्छा मिले भाई। बोलते ना ऐसा, बाकी देखा तो किसने है, लेकिन जो बोलते हैं भाई वही लग रहा है भाई। ये लो भाई साहब, कर दिया काम। अभी चेक करो भाई, मशीन पूरी टेढ़ी खड़ी है तो इसमें बिल्कुल ऑयल नज़र ही नहीं आ रहा है, ना के बराबर। यहाँ तक, पहले यहाँ तक था, अब यहाँ तक। जैसे मशीन भाई टेढ़ी होती है ना, उसी हिसाब से भाई ऑयल का लेवल भाई ऊपर नीचे होता रहता है। बाकी ये पूरा भरा रहता है, इससे ऊपर ही रहता है ऑयल। जय श्री राम।